तो हेलो गाइस, तो वेलकम बैक टू माय न्यू आर्ट वीडियो। तो आज हम दिखाने वाले हैं आपको आर्ट मटेरियल की अनबॉक्सिंग। तो चलो दिखाते हैं। गाइस, हम ये सामान दिखाए हैं आपको, ये हमारा आर्ट मटेरियल। चलो तो एक एक करके आपको दिखाते हैं काम के। तो गाइस, यहाँ पे हमारे पास डोम्स का मैकेनिकल इरेजर, ये देखो गाइस, इसकी MRP है 25 रुपीज़। और यहाँ हमारे पास एक पेपर टेप जो बहुत बड़ी वाली है। और यहाँ पर है हमारे पास कुछ क्रेयॉन्स 12 सेट्स डोम्स के, उसकी रेट है 30 रुपये। यहाँ पर एक हमारे पास है वेस्ट टेप जो ब्लू, तो यहाँ पर रखते हैं। यहाँ पर हमारे पास टेप एक सेलो रखते हैं। ये हमारे पास कुछ स्टिकी नोट्स, स्टिकी नोट्स। और यहाँ पर कुछ हमारे पेन मोबाइल है। तो ये पेन है हमारे ब्लैक, ब्लू, रेड, ये 3 पेन है जो आउटलाइन जब मैं बनाता हूँ तो वहाँ पर कभी कभार डार्क चीज़ होती है तो वहाँ पर ये काम आते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक लोटस की शीट का पैकेट A4 साइज 25 शीट्स, और इसकी MRP है, दिख रहा नहीं है। और ये है हमारी एक ड्राइंग फाइल, समझा गाइस। ये है हमारी ड्राइंग फाइल, इसके अंदर का पेजेस दिखा दे रहा हूँ आपको। ये कुछ हमारे ऐसे पेजेस हैं, और इसमें कितने पेज हैं आपको 34 to 36 पेज है। तो गाइस कुछ ये है हमारे पास सामान देखो गाइस, ये हमारे मास्क है। फूल मिला के ये सामान मिला कि गाइस आधा और है। तो जो उनके जो दुकान से हम सामान लाए थे उनके पास वो सामान नहीं था, तो अब नेक्स्ट वीडियो में वापस से दिखाऊंगा अनबॉक्सिंग हो चुकी है। तो ये यहाँ तक ही थी वीडियो। लाइक करें, शेयर करें, और कम से कम 100 लाइक्स तो आने चाहिए गाइस। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।